हेलो डियर फ्रेंड्स, वेलकम टू आवर हेल्थ चैनल। मैं हूं आपकी दोस्त सृष्टि और आज मैं आपको बताऊंगी सर्दी ज़ुकाम दूर करने के कुछ घरेलू नुस्खे। जैसे कि आपको सर्दी ज़ुकाम हो जाता है, इससे आपको बहुत ही ज़्यादा परेशानी होती है और आप दवाइयाँ खाते हो, लेकिन वो दवाइयाँ हमारे बॉडी पे बहुत ही ज़्यादा इफ़ेक्ट करती हैं और उससे हमारे शरीर को बहुत ही ज़्यादा नुकसान भी पहुंचता है। आप अपने सर्दी ज़ुकाम को घर पे ही दूर कर सकते हो घरेलू नुस्खे से। जैसे कि आपको ज़ुकाम होता है तो आप गर्म पानी करके उसके गरारे कीजिए। उसके गरारे करने से आप गर्म पानी में हल्का सा नमक भी मिला सकते हो। नमक मिला के उसके गरारे कीजिए। उसको गरारे करने से आपको ज़ुकाम है, कब्ज़ है, गले की बलगम, वो दूर हो जाती है। और इसका दूसरा उपाय है कि आपको अगर ज़ुकाम में बहुत ही ज़्यादा तेज़ ज़ुकाम हो रहा है तो आप घर में अदरक, कड़क पत्ती अदरक की चाय बनाकर पीजिए। चाय जो होती है उसमें आप चाय में पीजिए या तो फिर अदरक को गर्म पानी में बहुत ही ज़्यादा पीसकर उसको गर्म पानी में बॉईल करके पीजिए। उसको पीने से आपके गले के जो टॉन्सिल्स होते हैं वो खुल जाते हैं और आपके आवाज़ बिल्कुल क्लियर निकलती है, आपका ज़ुकाम भी ख़त्म हो जाता है। तो आप ऐसा करने से आपको ज़ुकाम से भी निजात मिलेगा और खांसी भी कम हो जाएगी। और इसके बाद अगर आपको सर्दी के साथ बुखार भी है, ज़ुकाम, सब तीनों चीज़ें हैं आपको, तो आप तुलसी की पत्ती की चाय का सेवन करें। तुलसी की पत्ती, जैसा कि आप जानते हैं, तुलसी एक बहुत ही ज़्यादा लाभकारी औषधि है। ये हमारी बहुत ही ज़्यादा हेल्थ रिलेटेड प्रॉब्लम्स में हेल्प करती है। हमें कोई बीमारी होती है उसमें तुलसी का बहुत ही ज़्यादा सेवन किया जाता है। तो अगर आप सुबह तुलसी की चाय पीते हैं और शाम को भी तुलसी की चाय पीते हैं तो इससे आपको बुखार से निजात मिलेगा और साथ ही साथ आपकी खांसी और ज़ुकाम से भी निजात मिलेगा। और इसका दूसरा उपाय ये है कि आप बहुत ही ज़्यादा उपाय कर सकते हो घर पे। जैसे कि अगर आपको गले से हिचकिचाहट हो रही है और बलगम टाइप से फील हो रहा है तो आप घर पे काली मिर्च को पीसकर उसकी चाय बनाकर पीजिए। तो उससे हमें गले में बहुत ही ज़्यादा राहत मिलती है, गले को आराम मिलता है और हमारी खांसी ज़ुकाम साथ ही साथ दूर होता है। तो दोस्तों, ये थे कुछ घर पे ज़ुकाम सर्दी दूर करने के घरेलू नुस्खे। अगर आपको कभी भी ज़ुकाम या खांसी होती है तो आप घर बैठे इससे निजात पा सकते हैं। तो प्लीज़ आप इसको एक बार ट्राई कीजिएगा। Thank you guys for watching my video and I will be back with more new videos, health videos. Okay, thank you. अगर आपको हमारी वीडियो पसंद आती है तो प्लीज़ सब्सक्राइब आवर चैनल and give us like and thumbs up.